अक्सर बेशतर लोगों का यही सवाल होता है कि सुजुकी कल्टस में किनेटिक कन्वर्टर आया है। जी बिल्कुल, इसमें ओरिजिनल किनेटिक कन्वर्टर आया है, जिसकी वजह से गाड़ी में फ्यूल लेवरेज के लिए कंपनी ने दिया है यूरो किनेटिक कन्वर्टर होता है ये। इसमें किनेटिक कन्वर्टर ना होने की वजह से गाड़ी की फ्यूल लेवरेज खराब हो जाती है। आप देख सकते हैं गाड़ी आई है, इसका ओरिजिनल किनेटिक कन्वर्टर नहीं था, जाली निकाली गई थी, इसमें ओरिजिनल किनेटिक कन्वर्टर इंस्टॉल किया जा रहा है, जो कि जाली 10/10 कंडीशन में, तमाम पोर्ट्स तमाम होल्स ओपन है। केट स्टोर होने के बाद तमाम इशू रिजॉल्व हो जाते हैं, गाड़ी की फ्यूल एवरेज बेहतर हो जाती है। अगर आप भी क्रेडिट कनाडा लेना चाहते हैं तो ऑर्डर दे सकते हैं। मोबाइल नंबर 0312374562।